हेलो दोस्तों, ये हमारे पास एक्सप्रेस 10 की उड़ाए रिपेयर होने के लिए ये ऑन हो गया है और इसमें साउंड प्रॉब्लम है। तो आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ से चलता सही, बाकी इसको हम बैंक चेंज करते हैं तो उसके बाद ये प्रॉब्लम आती है। ये एटम जैसा साउंड आने लगता है। आप कुछ बजाओ। साउंड जो ब्लास्ट हो रहा है। तो चलिए हम खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो रिपेयरिंग करने के बाद हम बताते हैं आपको। ये सही हो गया है, कुछ नहीं। इसमें जो पहले के पूरा जो है ये ख़राब हो रहा था साउंड, इसको तो मैंने ये सही किया है। इसको खोलते वॉल्यूम को एफएम जैसी आवाज़ आती थी, और जैसे कोई बैंक दबाते हमको कहीं दबाते तब आवाज़ क्रैश होती थी बिल्कुल। तो ये हमने रिपेयर किया है और ये एकदम सक्सेसफुल हो गया है। वैसे ही किसी भाई को जो भी इंस्ट्रूमेंट रिपेयर कराना हो तो ज़रूर हमसे संपर्क करें। अब देखो